ମୁଁ ତ ଗୋଟେ ବଡ଼ ମୂର୍ଖ ଇଂଲିଶରେ ଦେଇଛି ମୁଁ କ'ଣ ବୁଝିବି। କ୍ୟୁଟ୍ सा डब्बा ଦେଇଛି। हेलो गाइस मु लेंकाझिया वेलकम माय यूट्यूब चैनल। कथा कौन कि मु आपण मानू किसी शेयर करबी आउ बहुत दिन पर मोर माने लॉन्ग वीडियो आसी तो आपण मानू किसी गोटे शेयर करबा चाहूँ। एक्चुअली मु मोर आइडिया अच्छी बट या पर एते भी आइडिया नहीं फिर भी मु बहुत दिन भावुली किनिबी माने कहबा गले 2 वर्ष पूर्व भावुली बट मोर सुजोग मिलला जेहेतु मु नहीं आसली तो आपण मानू देखेबी कौन एक्चुअली जिनस। ओ भाई कितने भारी माने लगुच कि मो ओजन जी न या ओजन से तो डेरी नक चलतु एटा को खोलिबा बहुत एक्साइटेड भी अच्छी जमी पैक करके देछि ना मतलब लगुच मैं को पैक करके रखी मत लगुच कौन जानते माने एक खास कर टेकिया मो ओजन आहरी बढ़िया पड़ो माने पतला हेले यही असुविधा हुए। ओ भाई खोलीदेली तो यहाँ ओपन करवा कौन अच्छी फाइनाली यहाँ हूँ मोर सेविंग मेसीन तो मैंने भावुली बहुत दिन पूर्वर भावुली किनिबी बट किनी पारे जिते मुझे फैशन डिजाइन कोर्स करी से भी किनी पारे एक्चुअली बट मोर एबे टाइम मिलेला किनापे टाइम मिला कहीं मोर एबे वर्क फ्रॉम होम हो जाइए तो से घरे यहाँ रखीदेली जिते बड़े फ्री टाइम पढ़ी से मोर कारुकार्य चलेबे आउ गोटे कथा कि मत यहाँ बहुत भल लगे कारण यहाँ जो भी जीवे क्यारी करके नहीं पारे बहुत हल्का भी अच्छी आउ यार मॉडल हूँ कौन से मार्वेला हाँ यार 3टा कलर अच्छे गोटे पिंक कलर अच्छी आ गोटे स्काई कलर अच्छे गोटे ब्लू कलर मत किंतु ये कलरटा बहुत भल लगे जेहेतु मत कलरटा एक्चुअली मत जेंटल कलर लगे बहुत भल लगे से मुझे नहीं आसे तो यार प्राइस कहवा गले यार प्राइस कह माने मुझे बुझी 8-9,000 बट एवं 15,000 हो तो से मुझे भावुली से कि आहरी भल होता तो यार केतेटा स्टिच अच्छी यहाँ कह गले यार स्टिच कहवा गले 14टा अच्छी तो कह गले एम्ब्रॉयडरी लगे पारे पिको फॉल सब टाइप अच्छे अच्छी तो मत यहाँ बहुत भल लगे तो जिते मु यार किसी काम करी माने किसी भी सिलाई फिलाई वगैरह करी तो आपण माने शेयर करेंगे तो यार गोटे गोटे सब जी इंस्ट्रक्शन अच्छे से हिसाब से कराया पड़ेगा तो यार कंपनी ना हूँ उषा कहवा भूली जाइली उषा बहुत भल कंपनी तो मु आगु सजेस्ट नहीं मम्मी कि उषार भल हम कि सिंगर यार सिंगर अच्छी उषा अच्छी बहुत टाइप अच्छी बट मत उषा भल लगे यहाँ एक्चुअली खोलिया भी अच्छी या भितर रखापी माने जहाँ भी बॉक्स वगैरह भितर अच्छी तो यहाँ भी पूरे पारे एमती सेट हो हाँ सेट हो गला तो यहाँ हूँ तार दे जो बटन्स अच्छी ये एक्चुअली ये सब नंबरिंग दिखाई तो जो टाइप आप जो मोड़े से टाइप हम तो यहाँ हूँ तार माने पादर रखिकी माने प्रेस कले से हो पार किसी प्रोब्लेम यहाँ प्लग भी अच्छे आउ ता सहित गोटे इंस्ट्रक्शन बुक भी देचे यहाँ देचे तो जदि भी आपण माने जदि भी किसी प्रोब्लेम हम तो ये सर ये कर बहुत भल लगे मतलब बईटा किसी प्रोब्लेम नहीं मु तो गोटे बड़ मूर्ख इंग्लिश देती मुझे कौन बुझी छाड़ तो आउ गोटे आप देखेबी तो ता सहित यहाँ क्यूट सा डब्बा देती गोटे सत कथा कहबी जिते कि मत माने कि गोटे किणिक आनी पैसा देले मत भल लगे बट किए गोटे मगणा से माने जब पाई मो मन पूरा बहुत खुश हो जाए एत गदगद हो जाए तो यहाँ गोटे क्यूट सा डब्बा देती तार तो ये मेजरमेंट आटा बाहर पे एटा हूँ निडल
आटा किसी बटम्स एटा हूँ कईची माने कईची मो सान भौणी मो सहित झगड़ा लगे सारा कईची दे तो जहाँ तो बहुत सारा कलर्स देती कलर्स थ्रेडिंग तो किसी कथा नहीं कलर्स करा गले थ्रेडिंग कराले आम घर बहुत सारा अच्छे कारण मुझे मोबाइल मेसीन नाला मुझे हाथ में पूरा सिलाई कर पकेबी मैंने से घर कहते कि जो तो पारे सिलाई आसो तू कौन नहीं कौन करू से भगवान को जड़े माने दुनिया किसी सिलाई रख खास कर मो भाई कहे तो सहीटा मुझे देखदेवी कि मो पारे सिलाई मेसीन रे मुझे किसी भी कर पारि जोक है गोटे माने कह गले गोटे बेसरम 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 जोक आउ भी कौन किसी देते माने जो आम एम्ब्रॉयडरी हो कि बटन्स हो निडल्स भी देती जहाँ निडल्स दीटा मो पाखे रहीगला जुकी भी देती जुकी कौन सॉरी जुकी माने बबिन भी देती जहाँ भल सब अच्छी ए बहुत सारा अच्छी एटा एक्चुअली माने बटम होल्स ये सब रही है कौन एक्चुअली एत भी मुझे जानी बट जब भी मुझे करी से ट्राए करें आपण सर देखेबी कौन केमती तो जो मैंने भी इंटरेस्ट अच्छा मो चैनल को सब्सक्राइब करदेवे किसी प्रॉब्लम नहीं मुझे आपको भल से भल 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 डिजाइन करके देखिए कारण मत डिजाइन बहुत भल लगे निजे ड्रेस बनवा बहुत टाइप ड्रेस माने मो कह गले माने मो हाथ में डिजाइन करते माने ड्रेस देते ना मु दुनिया सबू प्रकार डिजाइन मो पाखे नहीं आसे सेमती किसी ना तो आउ गोटे देती यार गोटे कभर भी देती कभर कभर भल हो किसी प्रॉब्लम नहीं एमती गोटे कभर देती गोड़ाया बेसेट के हाँ तो कभर देते गोटे भल क्यूट सा कभर छोट एटा मत एक्चुअली भल लगे कारण कि एक्चुअली मुझे कि मत जोटा भल लगे मुझे जोटा भाभी किणवी से किणवी माने किणवी से जहाँ भी हो जाऊ जब भी हो 5 वर्ष पर हो कि सांगे सांगे हो बट किणवार अच्छी तो यहाँ किनीदेली मो मन को पूरा शांति होगा बस एटार तो आशा करुच्ची मो माने जहाँ भी आपन को शेयर कली भल लगे एक्चुअली कहवा गले मुझे जहाँ भी किसी डिजाइन कर आपको चेष्टा करी देखापी आटा आपको एक्सप्लोर करी कि एक्चुअली कहवा गले मत अन्य कार बनवा पसंद नुह बट मत निजर निजे पिंधा मैंने मु जो टाइप भाविकी माने इमेजिन करके से टाइप ड्रेस मुझे आपको सियोर देखी एक्चुअली यहाँ मो निज पसंद केवल मो खुशी मुझे आनी बट एमती नुहे कि मुझे कि अन्य ये आनी बट यहाँ मो निजपाई आनी आ गोटे कथा है कि ये मो मम्मी भी मत टर्न मार सारा देखा तो केते सिलाई करुचु एक्चुअली मुझे कही कि ठीक अच्छे तो देखीदेबू तो किसी कथा ना तो से भावुँ आज स्टार्ट करी कि काली स्टार्ट करी से बुझीपारनी बट जब भी मत टाइम हम मुझे आपन को भल भल डिजाइन ड्रेस करके आपण देखिए खास करके मुझे कहबी जो मैंने इंटरेस्ट अच्छ माने सिलाई फिलाई माने जो ये स्विंग पाई कि डिजाइन किसी तो मैंने मोर चैनल को सब्सक्राइब कर दिखाँ मुझे आपको बहुत डेली मैंने जी मुझे बहुत भल भल आपको देखी पारे डिजाइन आउ कौन केमती यार इंस्ट्रक्शन आपन को सब देखी आपन को A to Z सब देखेबी तो आशा करुँची मो वीडियो माने मोर अनबॉक्सिंग वीडियोटा बहुत भल लगे आपन को आउ सत कथा मुझे बहुत खुशी लगे से आपन को शेयर करदेली ना आउ किसी सेमती किसी ना आउ बेसी खुशी लगे मत मागणा गोटे यहाँ मिलला सतरे मागणा नुह मागणा कह कौन मुझे एमती कह गले पैसा देके आनी बट गोटे पैसा देके आसा सत गोटे जब फ्री मिले मतलब बहुत खुशी लगे तो आशा करुँची मो वीडियोटा बहुत भल लगे तो मो पाखे भी बक बक हाँपाई भी टाइम ना एक्चुअली घर भी कहीं ना मम्मी नहीं तो अभी जाऊे संध्या भी देवी तो टाइम भी हो गला घर कहीं भी ना मुझे एका अच्छे कौन करी जाऊे संध्या देवी खाइबी पीबी मेसीन सहित लगे तो वीडियोटा एंड करुँची नेक्स्ट वीडियो देखा तो रही टाटा बाय बाय बाय।